सभी दोस्तों को नमस्कार, आदाब और सत श्री अकाल। दोस्तों, यह चिलबिल का पेड़ है। इसे चिलबिल पौधे के या कंजू या सिरोल भी कहते हैं इसे। इस पेड़ को यह औषधीय पेड़ है। इसके पत्ते, छाल और फल और का उपयोग सूजन, पेट दर्द, कृमि, कब्ज और बवासीर, त्वचा रोग और जोड़ों के दर्द के इलाज में होता है। इसमें पाए जाने वाले गुण एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं, जो पाचन और चर्म रोगों के लिए विशेष फायदेमंद है। जोड़ों के दर्द में पत्तों को पीसकर लेप लगाने से आराम मिलता है। इसके अलावा पत्तों के लेप दाद, खाज, खुजली और फोड़े फुंसी में भी लगाने पर आराम मिलता है। इस तरह के पेड़ होते हैं कुछ। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो।